hope you're doing good, but better watching this video. So starting off the video is also in a new way, and today we are going to a best hair stylish in my town, or you can say in my city. So क्यों ना जाके आज चेक किया जाए कि क्या ये सच में बेस्ट है, और अगर है तो ऐसा क्यों है और ऐसा क्या है जो इनको बेस्ट बनाता है। So, मैंने मेरे बालों में कराया है केराटिन फ्रॉम टोनी एंड गाय, एंड वो है सी स्कीम के अंदर। एंड लेट मी टेल यू, इसका जो प्रोसेस है वो 3 डेज बैक स्टार्ट हो चुका है। जिस दिन मैं ये वीडियो शूट कर रही हूँ वो है 3rd डे, जिस दिन आपको अपना हेयर वॉश करवाना होता है। So, अभी हम चल देंगे हेयर वॉश करवाने। So, लेट्स गो। अगर मैं टोनी एंड गाय की बात करूँ तो ऑल ओवर इंडिया में है इसकी 35 ब्रांचेस। एंड द मिनट आई एंटर ना, आई वॉज ग्रीटेड एट द रिसेप्शन, एंड वहाँ का एम्बियंस बहुत ही ज़्यादा सूदिंग है। एंड द हिंट ऑफ ब्राउन्स वर गिविंग द वाइब ऑफ एन विंटेज लुक। अचीविंग सॉफ्ट सिल्की एंड हेल्दी हेयर इन टूडेज टाइम इज अ ड्रीम ऑफ एवरीवन। सो लेट्स स्टार्ट विद द प्रोसीजर। सो सबसे पहले उन्होंने मेरे हेयर को बहुत अच्छे से वॉश किया विद अ केमिकल फ्री शैम्पू, एंड उन्होंने कोई भी कंडीशनर को बिल्कुल भी अप्लाई नहीं किया। सो मेरे हेयर को जीके के शैम्पू से अच्छे से वॉश किया गया, और अप्रॉक्स 3 to 4 टाइम्स मेरे स्कैल्प को अच्छे से वॉश किया गया, जिससे जो मेरे पोर्स हैं वो ओपन हो जाए। देन मेरे हेयर को सेक्शन बाय सेक्शन ब्लो ड्राई किया गया, जिससे जो हेयर में मॉइस्चर है वो अच्छे से रिमूव हो जाए। एंड उसके बाद केराटिन सॉल्यूशन को अप्लाई किया गया और मेरे हेयर को लीव कर दिया गया सो दैट वो ड्राई हो जाए, एंड जो केराटिन सॉल्यूशन है वो डीपली पेनिट्रेट हो जाए स्किन के अंदर और डीपली एब्जॉर्ब हो जाए रूट्स के अंदर। Now there is another round of blow dryer. अब मेरे हेयर को अच्छे से फ्लैट आयरन किया गया, जिससे जो केराटिन सॉल्यूशन है वो सील हो जाए। फ्लैट आयरन से सील करने के बाद मुझे 2 डेज बाद बुलाया गया, और 2 डेज के अंदर आपको थोड़ा प्रिकॉशन रखना होता है, बालों में टेंगल नहीं देना होता है, और एवरी 2 आवर में आपको कॉम्ब चलाते रहना होता है। शावर लेते टाइम आप अपने हेयर को अच्छे से चुन्नी से रैप कर सकते हो, जिससे उसमें कोई भी बैंड ना आए। नेक्स्ट डे मेरे बालों को अच्छे से अगेन फ्लैट आयरन किया गया, जिससे जो केराटिन सॉल्यूशन है वो अच्छे से सील हो जाए, और जितना भी हल्का फुल्का बैंड पड़ा है वो अगेन स्ट्रेट हो जाए। देन उसके बाद मेरे हेयर को बहुत अच्छे से वॉश किया गया, और उसके बाद मेरे हेयर पे कंडीशनर लगाया गया। हम ध्यान रखेंगे, पहली बार में कंडीशनर नहीं लगाया था, सेकंड टाइम पे कंडीशनर अप्लाई किया गया है। उसके बाद मेरे हेयर को बहुत अच्छे से ड्राई किया गया। आई वॉज ऑफर्ड रिफ्रेशमेंट एंड आई एंडेड अप हैविंग सैंडविच एंड कॉफी। जब मेरे हेयर ड्राई होने के स्टेज पे आ गए थे ना, तब से आई स्टार्टेड फीलिंग कि मेरे हेयर है जो वो बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट हो गए थे और बहुत ही ज़्यादा हल्के लग रहे थे। वेल, अगर कॉस्ट की बात करें तो सैलॉन में डिफरेंट प्रोडक्ट्स के अकॉर्डिंग और हेयर लेंथ के अकॉर्डिंग होता है, और अगर मैं मेरी बात करूँ तो टोनी एंड गाय में मेरा जो चार्ज था वो 8 से 10 हज़ार के बीच में था। And I ended up having a nice haircut. Well, needless to say, बाल काफ़ी ज़्यादा ही स्मूथ हो गए थे, और and they were so manageable, and I was really happy with the result. And lastly, I wanna thank Toni and Guy for having me, and I went out with a big smile on my face. So guys, अभी हम आ चुके हैं घर, एंड आप देख सकते हैं मेरे हेयर, दे आर सो सिल्की एंड दे आर सो स्मूथ। एंड मैं लेके आई हूँ यहाँ से एक शैम्पू एंड कंडीशनर, क्योंकि केराटिन के साथ जो साथ में शैम्पू और कंडीशनर होता है वो वही करना होता है जो उन्होंने प्रोडक्ट यूज़ किया हुआ होता है। एंड दैट्स नॉट नेसेसरी, आप कोई दूसरा प्रोडक्ट भी ले सकते हैं, बट स्टिल सो ऑन अ सेफ साइड मैंने वही प्रोडक्ट्स यूज़ के लिए हैं। तो दिस इज जीके का शैम्पू एंड दिस वन इज जीके का conditioner. Do let me know your thoughts in the comment section box, and I hope you like this video, and if you do so please hit the like button, please subscribe to my channel, and thank you so much for watching. Till next time, bye bye, and ये भी ध्यान रखिए that I love you all so much. Bye bye.